आज हम भिंडी का मसालेदार सब्जी बनाएंगे। इसे बनाने के लिए हम भिंडी सॉफ्ट लिए, जिसे धो के अच्छी तरह से सुखा लिए और बीच से चीरा लगा के इसे लंबे लंबे पीसेस में हम काट लिए हैं। इसमें हम धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा और काली मिर्च पाउडर, आमचूर पाउडर, गरम मसाला और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और 5 मिनट के लिए हम इसे छोड़ देंगे, जिससे कि मसाला अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। इसे बनाने के लिए हम सरसों तेल लिए हैं हल्का अधिक मात्रा में। इसमें जीरा, अजवाइन और हींग डाल दिए और प्याज डाल करके इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और फ्राई कर लेंगे हल्का सा। उसके बाद अपने भिंडी को मसाला समेत इसमें डाल करके अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डाल करके इसे 2-3 मिनट तक ढक के पका लेंगे। उसके बाद हल्का सा फ्राई कर लेंगे फुल हीट में। ये हमारा सब्जी बनके तैयार हो गया।